तो गाइस वीडियो पूरा एंड तक देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना भाई। नहीं तो ये खतरनाक मकड़ी आपको Thank you काट for लेगी। watching. भाई सबसे पहले इसको देखो, ये शेर इस बैठे हुए पुतले को गौर से देख रहा था ठीक ये है। असली है कि नकली, लेकिन तभी अचानक ये पुतला अब भाई ये देखो, ये तीनों बिल्लियां आराम से बैठ के बाहर के मौसम का मजा ले रही थी। अच्छा। लेकिन तभी ये कुत्ता आके